ये दवा बलगम वाली खांसी में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जो कफ वाली खांसी है, सांस लेने के दौरान चेस्ट में आवाज़ आती है। जो अधिक धूम्रपान करते हैं, लंबे समय से धूम्रपान करते आ रहे हैं, उनमें ज़्यादातर ये दिक्कत होती है। ये दवा कफ को पतला करके बाहर करती है तो सांस लेने की प्रक्रिया आसान होती है। ये कफ सिर्फ गले में खराश को दूर करती है और अस्थमा की समस्या में भी डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा COPD की समस्या में भी इस दवा को डॉक्टर द्वारा दिया जाता है।